आता का 10 बार की आडियो खड़ी में काटते आओ बस सामने सबके तेरे से दिमाग का थोड़ी बोलना। बस क्या टाइम हो गया बाकी काम ये बड़ा किसके ये दोनों निकाल दे बीच में कर दो ठीक है भाग भाग ले अपन को डायरेक्ट करो लगा नहीं ये बोल पहले अपना तिकरम में तो कवर पड़ा पहले उसको रस्सी से बांध दे रस्सी के देखो इधर रस्सी खाली टुकड़ा रस्सी का टुकड़ा यहाँ पर कापा लाना तुम्हारे वास्ते अरे वो नहीं हो ये बनता हूँ ला बता बस वो जिसने मारा वो भाग गया क्या नहीं आ रहा लो अरे ये क्या है भाग गया लावा मामू आ गया ये सामने गाड़ी हो गया छोड़ जिसने मारा वो ये खड़े हुए अंदर में दो इसको भी देखना भाई कौन भाग गया है बोला ना नहीं वो सब बढ़िया थे उसका नहीं तो एक साइड में गया भाई थोड़ा ऊपर भी नहीं थोड़ा क्या काटो तो काट ले रहा फोटो इसने पूछा था बोलने की माला काट है अंदर में तो पूरा पाट लो
छोड़ दे छोटा सा कर दूंगा। जाग लगा छोटा जाग नहीं मशीन आ ना यार मशीन क्या दोनों रोक कैसे भड़की थी वाइट दबा दिया के लोगों को सिर्फ गाड़ी चलने को ना रुकने को नहीं होता क्या काम है। हाँ वो तो कहाँ जा रहा चितली से आगे गए तो फिर गाँव 10 किलोमीटर। हाँ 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 3-4 एंगल निकल गया है नहीं क्या अच्छा अच्छा सीमेंट गाड़ी है सीमेंट का गाड़ी है नहीं भरने जा रहा राइट साइड
lagi tapos mo ito. Yang perut lah. अपना मोबाइल का फायदा नहीं।